चल बोल। हाय गाइस, आई एम सुबिन एंड आज हम सुबह सुबह निकले थे वहाँ से, अपने घर के वहाँ से शालीमार गार्डन से 5 बजे करीब। अभी टाइम देख बे मोटे, अभी तो हो रहा है 7 बजने में 15 मिनट। 8 बजने में 15 मिनट है अभी, यानी 7:45। आप देख सकते हैं कि देखो हम हिंडन नदी के पास आ गए हैं। और ये नदी बहुत ज़्यादा गंदा है, ये इसका पानी बिल्कुल काला है और वो हमारा नेशनल हाईवे है, आप देख सकते हो। तो वहाँ जो है देखिए पूरा वो वाला नेशनल हाईवे है। और यहाँ देखिए आप उस साइड देखोगे तो आपको जंगलें दिखेंगी, दिख रही हैं आपको, जूम आउट कर ले। और ध्यान से देखोगे तो आपको पानी में बतखें भी दिखेंगी। और यहाँ आने का रास्ता कम से कम 15 मिनट का है साइकिल से। तो हम आगे की जाने की सोच रहे हैं, लेकिन अभी काफी टाइम हो गया है। तो चलो गाइस, चलना आगे। मोनू बता, चल लेते हैं। चलो लेट्स गो भाई। that you travel on, there's one day here and the next day gone. Sometimes you bend, sometimes you stand, sometimes you turn your back to the wind. There's a world outside every darkened door where blues won't haunt you anymore, where the brave are free and lovers soar. Come ride with me to the distant shore. We won't hesitate to break down a garden gate. There's not much time left today. Life is a highway, I wanna ride it all night long. If you're going my way, well, I wanna try. हाय गाइस, वी आर ऑन द वे। हाँ, बस 10-15 मिनट का रास्ता है। ये मेरे दोस्त यो व्हाट्स अप, और एक चूतिया आगे जा रहा है। मोनो हाय कर, देखा इससे यही पता चलता है कि आने वाला चूतिया है और कुछ नहीं। हाँ, देखिए हम मेन रोड के अंदर से जा रहे हैं। मेन रोड हमारे बाहर और हम अंदर। मेन रोड के पैरेलल रोड पे ये देखिए मंडी। सही में बहुत बढ़िया जर्नी, बहुत सही थी हमारी। और पैर देखिए, हमने बहुत एंजॉय किया। इसके पैर देखिए आप एक बार, आपको पता चल जाएगा। देखिए आपने। हाँ, हम घर के पास आ गए हैं। ये रहा DLF, काफी पास है। ओह मैन, रुकने वाला था। चलो घर के पास, पन्नू चौक। अभी हम पहुंच ही गए, बस 10। हाँ, जर्नी बहुत ही सही थी। I mean, मज़े तो आए, लेकिन बहुत सारी मुसीबत भी हमारे सामने आई। जैसे इसके टांगों पे कांटा चुभ गया और मेरे हाथ सुन पड़ गए थे ठंड में, क्योंकि बहुत खौरा हो रहा था। और वो बहुत स्वैम्पी एरिया था, इसलिए ज़्यादा बहुत मुश्किलें का सामना करना पड़ा। हमारी साइकिल के पहिए धंस रहे थे वहाँ। हाँ तो गाइस, ये रहा रामवाटिका पार्क। और हम घर आ गए। मैन, वी आर बैक होम।